तो गाइज तो ये है हमारा मिनी ट्रैक्टर जिसको साथ में ट्राली जुड़ी हुई है। ये इसका पावर टैंक है गाइज, और ये इसके कुछ फीचर्स हैं जिस पे आप देख सकते हैं। और ये इसका इंजन, और ये इसका स्टार्टर जिससे हम खींच के स्टार्ट कर सकते हैं। ये इसके टायर गाइज, ट्यूबलेस टायर हैं इसके। और ये इसका स्टेयरिंग, और ये इसकी ट्रॉली, और ये गाइज बैठने के लिए सीट इस पर दी गई है। और ये इसकी ट्रॉली गाइज लगभग इतनी है, देख पा रहे होंगे आप। और बस इतना ही गाइज। और काफ़ी शानदार दिख रहा है यार, बहुत ही खतरनाक लुक दे रहा है हमें रेड कलर का। थैंक यू सो मच गाइज, सब्सक्राइब करना चैनल को।